हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। तो दोस्तों देखिए, मेरे सामने वीडियोकॉन का ओरिजिनल टीवी रखा हुआ है। ये ओरिजिनल वीडियोकॉन का है। तो इसका मॉडल नंबर भी मैं आपको एक बार दिखाऊँ। इसके बैक कवर पे लिखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे इसके बैक कवर पे मॉडल नंबर लिखा हुआ है, देख लीजिए एक बार थोड़ा अच्छे से। नहीं, मॉडल नंबर CTVVPC14NG से CZKW। हाँ सॉरी, ये है इसका नंबर। ठीक है, तो ये 80 वाट का है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें ऑडियो नहीं आ रही। अगर आ भी जाती है कभी कदार चल जाता है, कभी कभार नहीं चलता। तो ये ओरिजिनल वो पड़ी हुई है इसमें प्लेट। अभी तक मैंने कुछ नहीं छेड़ा। और अगर मैं आपकी बात करूँ तो यहाँ पे सेटअप बॉक्स की आवाज़ ही पूरी है। तो मैं एक बार दिखा दूँ आपको, देख लीजिए आवाज़ पूरी है। और मैं आप बात करूँ टीवी की, तो देख लीजिए आवाज़ इसकी भी पूरी है। ठीक है, इसमें फिर भी इसमें कोई आवाज़ नहीं आ रही। तो हमें कैसे ठीक करना है, सबसे पहले तो दोस्तों हम इसको सफ़ा कर लेंगे। यहाँ पे मैं इसको पहले सफ़ा कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों कुछ हद तक मैंने टीवी बहुत अच्छे से सफ़ा कर लिया है ब्लोअर मशीन से। तो अब हम सबसे पहले, जब हमारी साउंड की समस्या आती है, तो सबसे पहले स्पीकर चेक करते हैं। मैं एक बार कैमरे को सेट करता हूँ। तो मैंने कैमरा सेट किया। तो हमें स्पीकर चेक करने होंगे। स्पीकर चेक करने कैसे हैं, देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमें स्पीकर मल्टीमीटर से चेक नहीं करने हैं। याद रहे, आप मल्टीमीटर से चेक बिल्कुल भी नहीं करेंगे इनको, क्योंकि मल्टीमीटर में अगर स्पीकर हमारा ख़राब भी होता है तब भी हमारा बीप साउंड आता है, और ठीक होता है जब बीप साउंड आता है। तो हमें दोनों स्पीकरों को कैसे चेक करना है, पहले यहाँ पे बोर्ड को देख लीजिए, थोड़ा बाहर निकालें यहाँ से। और जहाँ इसकी जिक लगी हुई है देख लीजिए, यहाँ पे इसकी जिक लगी हुई है, मैंने बाहर निकाल दी इस जिक को। ठीक है, जिक निकालने के बाद आप कोई भी एक बैटरी लें, कोई भी बैटरी ले सकते हो। जैसे मैंने ये वाली ली, और मैं इसके यहाँ पे दोनों तरफ लगा के देखता हूँ। तो इस तरह से चल भी रहा है, तो कभी कभी चल भी नहीं रहा। तो देखिए अब नहीं चल रहा, देखिए बिल्कुल लगा रहा हूँ, कभी कभी नहीं चल रहा, कभी कभी चल रहा है। तो ऐसे ही इधर चेक करता हूँ मैं। तो कभी कभी महसूस हो रहा है मुझे, कभी कभी नहीं हो रहा। तो हमें करना क्या है, इन स्पीकरों को हम बाहर निकालेंगे। या तो आप इन्हें नए बदल सकते हो, या आप इन्हें रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों नए तो हर कोई बदल सकता है, रिपेयर करना सबसे वो माना जाता है कि हाँ यही मिस्त्री है, क्योंकि हर नया तो देखिए हर कोई बदल सकता है, समाधान तो नया तो है ही। इन्हें रिपेयर करो, सबसे बेहतरीन वो होगा। तो हम इसके यहाँ से दोनों पेज खोल लेते हैं। तो इनके दोनों पेज खोले। दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, क्योंकि ये जो स्पीकर हमारे होते हैं, इनमें क्या होता है, हमारी इनमें वायरिंग होती है वो गल जाती है समय के साथ। इनकी कोयल कभी भी नहीं फूकती, ओरिजिनल स्पीकर की भी कभी कोयल नहीं फूकती। और इसमें इसी के स्पीकर हैं, ये अलग से डाले हुए हैं वैसे। तो जो इनमें ओरिजिनल स्पीकर होते हैं आप, वे कभी भी ख़राब नहीं होते। उनकी बस वायरिंग ख़राब होती है, वायरिंग गल जाती है समय के साथ। आपको करना क्या है, इसकी वायरिंग चेंज करनी है। कैसे, वो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मैं इनके पेज खोल लेता हूँ दोनों। तो दोस्तों मैंने इसके पेज खोल लिए हैं, और सेकंड वाले के पेज खोल लिए हैं। अब हमें ये वाली वायरिंग हटानी होगी आयरन से। तो हमें ये वायर हटा देनी होंगी। तो दोस्तों हमने वायरिंग हटा ली। अब इनको यहाँ से हम छुटा लेंगे। तो हमने ये स्पीकर यहाँ पे छुटा लिया है, और हम दूसरे को भी ऐसे छुटा लेते हैं। तो दोनों स्पीकर हमारे सामने अब आ गए। हमें इन्हें रिपेयर करना है दोस्तों। अब हम इन्हें टोटली रिपेयर करते हैं। तो दोस्तों देखिए, हम यहाँ पे ले आए हैं काउंटर के सामने। तो अब हम इन्हें स्पीकरों को रिपेयर करना है। तो दोस्तों मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए थोड़ी सी। जब हमारे स्पीकर, मतलब हमारे टीवी में ओरिजिनल कोई भी टीवी हो जिसमें आवाज़ नहीं आती, तो अगर आपकी लीड भी सही है और आपकी पिन भी सही है, तो समस्या आपकी देखिए आईसी की नहीं होती। आईसी की 100% में से 1-2% अभी तक निकली है, वरना ज़्यादातर स्पीकर की ही समस्या निकली है। और स्पीकर में भी मैं देखिए कभी दोस्तों चेंज नहीं करता, नए स्पीकर में कभी भी नहीं लगाता। मेरे स्पीकर में पुराने ही रिपेयर करता हूँ, और वे इतने चल जाते हैं, इतने नए भी नहीं चलते, क्योंकि मैं ओरिजिनल वायर कर देता हूँ नीचे से वायरिंग। तो उसमें यही करता हूँ मैं हर टीम में। तो मैं आपके बीच में भी यही शेयर करने वाला हूँ दोस्तों। ये चेकिंग में तो मल्टीमीटर से बीप साउंड दिखा देते हैं, और बैटरी से आप टेस्ट करोगे उसमें भी थोड़ा बहुत कचर बचर आ जाएगा, थोड़ी बहुत देर चलेगा। या स्पीकर टीवी में थोड़ी बहुत देर चल रहा हो, या दो हाथ मारने पे चल रहा हो, तो ये समस्या तभी आती है टीवी में। तो इसमें भी कुछ ऐसी समस्या, तो हम इसको ठीक करेंगे दोस्तों। ये ओरिजिनल स्पीकर है एक, उसमें एक लोकल है, क्योंकि इसमें पहले डाला हुआ था दोस्तों। इसमें देखिए नीचे की जो वायरिंग होती है गल जाती है, इसमें स्पार्क होने लगता है हल्का हल्का सा जब इसमें आवाज़ वगैरह बढ़ाते हैं। तो हमें ये रिपेयर करने हैं इन्हीं को ही। मैं आपके बीच में शेयर करना, वरना शेयर नहीं करता, ठा के स्पीकर बदल देता।
देखिए ऐसे लॉकडाउन में मेरे पास स्पीकर नहीं है, तो मुझे यही ठीक करने हैं और अच्छे से करने हैं, ऐसा करने हैं कभी भी जल्दी से ख़राब ना हो, ये डबल डबल लाइफ बन जाए इसकी। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। मेरे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ में ऑल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कर लेना, जिससे मेरी हर एक वीडियो रोज़ मिलते हैं। मैं रोज़ एक इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड वीडियो डालता हूँ। और साथ में दोस्तों आपने लाइक कर रखा तो कर लो। तो दोस्तों देखिए हम इसको अब रिपेयर करेंगे दोस्तों, इसमें टाइम तो लगेगा पर आपका काम बिल्कुल सही होगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों मैं कोई गलत वीडियो नहीं बनाऊंगा ना फेक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मैं इतने अच्छी अच्छी वीडियो बनाते हैं और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करते हैं, सब मेरे भाई हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि वे भी सब कहते हैं कि हाँ सर आप बहुत अच्छी वीडियो बनाते हो, क्योंकि जब उनको लगता है कि ज्ञान की बात मिल रही है सीखने को तो मिलती है। तो हमें इसमें देखिए आयरन से करेंगे तो नीचे की तरफ से आप पिन उसको पकड़ लेना वायर को, जैसे इधर की वायर में पकड़ के रखूँगा और ऊपर से आयरन लगाऊंगा जहाँ पे इसका सोल्डिंग टाकर लगा हुआ है, तो वो वायर नीचे की तरफ चली जाएगी। तो सोल्डिंग चल के मतलब उसकी जो सोल्डिंग पिघल जाएगी तो वायर हम नीचे की तरफ उसको खींच लेंगे। तो इसी तरह से यहाँ पे से जो बारीक वायर होंगे उन्हें ऊपर की तरफ करना है, ठीक है। तो दोस्तों ये थोड़ा बाहर की तरफ कर लेना, हमें बहुत ही आराम से करना है, जल्दबाजी नहीं करनी दोस्तों। एक वायर इसमें हमें दिख चुका है तो थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे। अब ये नरम है, मतलब इसकी ग्लो ज़्यादा हार्ड नहीं हुई। तो दूसरी साइड पे भी ऐसी वायर होगी एक बारीक, उसको ऊपर की तरफ कर लेंगे। आयरन को थोड़ा ध्यान से चलाना दोस्तों, काम होगा अच्छे से होगा, थोड़ा ध्यान से देखिए और वीडियो को लास्ट तक देखिए, सब कुछ होगा। और आप भी कहेंगे हाँ देखिए आपको 2 तार नज़र आ रहे होंगे, चमक गए हैं मुझे। और इसमें जो हमारी नीचे की वायरिंग थी उसको खींच के या आप उसको पकड़ के आयरन लगाओगे तो उसको खींच लेना, मतलब उसको कहने मतलब ये हर वहाँ से हटा देना है। और जब आप इसको लगाओ तो याद रहे जब इसमें इसको खाली करना हो तो कैसे करेंगे दोस्तों, मैं इसमें बताऊंगा। देखिए आप इसका जो पहले पुरानी वायर है उसको तो हम हटा ही लेना है, इसमें आयरन लगे जब खींचोगे तो उसमें होल अपने आप बन जाएगा। नहीं बनते तो आयरन को इस तरह से रखिए और साथ में इस तरह से झटक दीजिए स्पीकर को, तो होल देखिए बन गया उसमें वायर जाने का। तो ऐसी दूसरे साइड भी ऐसी कर सकते हो दोस्तों, देख लीजिए। और इसमें वायर का होल भी बन चुका है, मतलब जो हम इसमें वायर डालेंगे ऊपर से नीचे तक बिल्कुल आसानी से अब चली जाएगी। तो ये हमारा काम सिंपल हो चुका है। और दोस्तों ये 2 वायर भी आ चुकी हैं कोयल की। दोस्तों इनकी कोयल कभी भी नहीं फूकती स्पीकर में, जो भी ये टीवी में स्पीकर लगा ना कभी नहीं फूकती, ये मैंने देखा है। चाहे आप स्पीकर को किसी भी खराब स्पीकर चेक कर लेना। तो ये है दोस्तों स्पीकर वायर, और हमें इसकी वायरिंग करनी है। ये भी इतनी मोटी है पर ये ओरिजिनल है। तो जो छोटा सा होल था उसमें इस होल में इस वायर को एक तरफ से डालेंगे, तो हल्का सा अगर कम पड़ा है तो चौड़ा कर लेना आप, बारीक किसी भी चिमटी या पेच का हल्का सा। तो एक तरफ डालेंगे और दूसरी तरफ हम निकालेंगे चिमटी की सहायता से। अगर नहीं आ रहा तो अपने आप वो अगर आप बढ़ाते जाओगे तो होल में अपने आप निकल जाएगा, क्योंकि जस्ट इसके आमने सामने से कोई पड़ रहा है ये। तो हल्का सा करेंगे तो इसके होल में निकल आएगा, ठीक है। नहीं तो आप चिमटी से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, चिमटी से पकड़ के कर सकते हो। तो दोस्तों आ रहा है ये धीरे धीरे, क्योंकि ये हम वायरिंग कर देंगे तो स्पीकर बजेगा भी अच्छा। और आपको दोस्तों ये वायरिंग याद रहे, थोड़ा सा जब आप करो इसे तो अंदर हल्का सा मोड़ देना है, मतलब कहने मतलब समझे, थोड़ा सा ढीला भी छोड़ना है, क्योंकि अगर स्पीकर फ्लक्चुएट करता है थोड़ा बहुत तो वो खींचे नहीं, मतलब खींचने का नहीं है फिर। तो यहीं पे हमें इसकी पहले एक तरफ सोल्डिंग कर देनी होगी, अगर उधर से हम कुछ करते हैं तो वो ना हो। तो इधर सोल्डिंग करनी हल्की सी करनी है, ज़्यादा नहीं, जो नीचे तक ना पहुँचे इतनी करनी है बस। तो नॉर्मली कर देनी है दोस्तों। देख लीजिए इसकी सोल्डिंग हो चुकी है एक तरफ की। तो हल्का सा तार अंदर की तरफ करके, अंदर की तरफ थोड़ा सा जो मुड़ जाए अंदर की तरफ, लोहे में टच ना हो, थोड़ा ये ध्यान रखें आप, ठीक है। थोड़ा ये काम केयरफुली करना है आपको, मतलब थोड़ा ध्यान से करना है और यहाँ पे आपका काम ज़रूर होगा। तो इस तरह से करना है। और जितनी भी अब हमारे यहाँ एक्स्ट्रा है, ये देखिए बारीक वाली, पहले तो देखिए बारीक वाली वायर है, इसको ऊपर करना है। और जो छोटी वाली वायर है ये हमारी जो हमारी मेन लीड है, इसको हमें काट देना होगा जो एक्स्ट्रा है पहले। तो हमें पहले इसको काट लेंगे, यहाँ पे जितनी भी एक्स्ट्रा है थोड़ी बहुत रख लेनी है। देखिए मैंने इतनी रखी है जितनी उस पर सोल्डिंग हो जाए। तो बारीक वाली वायर को इसको ऊपर की तरफ करके मोड़ देना है, मतलब इसके ऊपर रख देना है और फिर हम इस पर सोल्डिंग करेंगे। तो दोस्तों हम इस पर अब सोल्डिंग करते हैं यहाँ पे। तो इस पर सोल्डिंग बहुत अच्छे से करनी है, याद रहे आयरन थोड़े से समय के लिए इस पर रोकना है, मतलब 5 से 6 सेकंड के लिए रोकना है, जिससे कि बारीक वाला वायर की सोल्डिंग बहुत अच्छे से हो जाए। मेरा आयरन तो बहुत हीट है,
अगर आपके पास आयरन हीट है तो आप कर सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस तरह से मैंने देखिए इसकी वायरिंग एक तरफ की कर दी है। दूसरी तरफ की सेम टू सेम प्रोसेसर यही है, ऐसे ही करेंगे दूसरी तरफ भी, और मैं फिर आपको दिखाता हूँ। आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा दोस्तों, मैं वीडियो पॉज करता हूँ थोड़ी सी। तो दूसरी तरफ भी ऐसे ही कर लेते हैं हम। एक तरफ का तो हमने कर लिया, आपने देख लिया, सेम ऐसी प्रोसेसर है। इसमें क्या होगा, आपका ओरिजिनल स्पीकर बच जाएगा। तो दोस्तों देख लीजिए, हमने दूसरी तरफ भी ये कर दी है वायरिंग। तो जब हमने दूसरी तरफ भी कर दी, इस पर हम एक ग्लू घेरेंगे, जो कि मोबाइल वाला होता है, या फिर कोई भी आपके पास ग्लू अच्छा सा वो घेर सकते हो आप। तो हम चेक करते हैं एक बार यहाँ पे। तो दोस्तों ये देखिए अब चल रहा है, मतलब अप डाउन भी हो रहा है, जितनी बार डाला हूँ उतनी बार हो रहा है। पहले ऐसा था, लगाया तो 1-2 बार कर रहा, फिर बाद में नहीं कर रहा था, कभी कभी कर रहा था। क्योंकि करंट पे तो थोड़ा बहुत देखिए, कोयल करंट पे तो चल जाती है, जब हमारी गल भी जाती है वायर। जब हमारी आवाज़ करते हैं उसमें बारीक गेन होती है, तब नहीं चल पाती। तो इसका जो पॉजिटिव है पॉजिटिव ही है, जिसका जो नेगेटिव है नेगेटिव है। इसमें ये चीज़ का खास ध्यान रखना है, जो पॉजिटिव है पॉजिटिव पे लगाना है, माइनस को माइनस पे लगाना है। तो दोस्तों एक है, ये है मेरी ग्लू। इस ग्लू को मैं इस पर घेरूँगा, जो कि ये फिर बाद में यहाँ पे जो इसके टाके लगे हुए हैं, मतलब सोल्डिंग जो है वो बाहर की तरफ ना आए। तो यहीं पे ये बहुत जल्दी सूख जाती है, 5 से 6 मिनट में ही सूख जाती है। इतनी देर में तो मैं वीडियो बनाऊंगा, ये सूख जाएगी। ठीक है, तो ऐसे ही हमें नेक्स्ट वाले स्पीकर की करना है, सेम टू सेम प्रोसेसर बिल्कुल कॉपी ऐसे ही करना है। देखिए ये कंप्लीट स्पीकर हो चुका है हमारा रेडी। ऐसे ही हमें दूसरा स्पीकर करना है। तो दूसरा स्पीकर करके हमने कर दिए हैं, हमने देखिए इनकी वायरिंग कर दी है और स्पीकर हमारे रेडी हैं। अब हमें इन्हें स्पीकरों को कस लेना होगा उसके अंदर। तो मैं स्पीकर को लेके चलता हूँ आपके यहाँ पे, तो इन्हें मैं कस लेता हूँ। तो हमें कस लेने होंगे यहाँ पे। तो पहले वाला, तो दोस्तों हमें इन्हें दोनों स्पीकर को कस लेना, पहले वाला फिर दूसरे वाला। ठीक है, कसने के बाद आपको एक चीज़ का खास ध्यान रखना है, जो इसका पॉजिटिव है उस पर पॉजिटिव वाली वायर ही लगाएं आप, जो स्पीकर की होती है, मतलब जो प्ले बोर्ड में से आ रही है। और जो माइनस है वो माइनस पे ही लगाएं, ये चीज़ खास ध्यान रखनी है। जो पॉजिटिव है पॉजिटिव पे ही, और जो निगेटिव हो निगेटिव पर ही। ठीक है, तो ये चीज़ आपको खास ध्यान रखनी है। ठीक है, उससे क्या होगा, आवाज़ बिल्कुल आपको क्लीन आएगी और साउंड भी सही आएगा, ना घूम फिर आएगा, और स्पीकर भी आपके जल्दी ख़राब नहीं होंगे, ना बोर्ड पे जोर पड़ेगा। ऐसे हम दोनों के वायर कर देंगे। तो इस तरह से हमने टोटल कर दिया। अब जो हमें इसकी जो जिक थी वो अब हमें लगा लेनी है, जो हमने हटाई थी। ठीक है, उसके बाद हम इसको चेक करेंगे चला के। मुझे पूरा विश्वास है कि ये चलेगा, क्योंकि मैंने पहले से ही ऐसे करता आ रहा हूँ, और ज़्यादातर केस इसमें आईसी तो ख़राब होती ही नहीं है इनकी। ठीक है, तो हम इसको चेक करते हैं दोस्तों अब यहाँ पे। तो दोस्तों हमने इसकी पावर कोड लगाई टीवी की, और हम अब इसको पहले यहाँ पे ऑन कर लेते हैं। तो टीवी ऑन हो रहा है, तो देख सकते हो इसमें ये भी आ गया है लिखा हुआ। तो हम इसमें ऑडियो वीडियो की लीड लगाएंगे, जो भी हमारी ऑडियो वीडियो की लीड थी। आसानी से सर्फ एक्सेल इजी वॉश। तो दोस्तों देखिए अब ये चल चुका है, इसमें आवाज़ आ चुकी है, और मैं आवाज़ बढ़ा के देखता हूँ एक बार। तो मैं कैमरा भाई सामने दिखाता हूँ, बिल्कुल कैमरा सामने। तो दोस्तों देख लीजिए आवाज़ बढ़ रही है, घट रही है, बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। तो मैं एक बार आपको लीड लगा के भी दिखाता हूँ। तो देखता हूँ दोनों चैनल इसके चल रहे हैं, क्योंकि ये स्टूडियो है। तो इसकी अगले चैनल पर लगा के देखता हूँ, अगली साइड पे। एक साइड स्पीकर, साइड पे दूसरा स्पीकर। तो ये हमारा बिल्कुल काम अच्छे से कर रहा है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। प्रॉब्लम हो तो कुछ भी कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, लाइक जरूर।